तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट देने वाला हूं 100 से भी ज्यादा। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो कुछ इस टाइप के साउंड इफेक्ट हैं और अगर आप लोग इन्हें अपनी वीडियो में यूज करोगे तो आपको कोई भी कॉपीराइट या क्लेम या स्ट्राइक वगैरह कुछ भी नहीं आएगा। और अगर आप कहीं से भी इन्हें डाउनलोड कर लेते हो तो आपको कॉपीराइट क्लेम और स्ट्राइक आने का भी खतरा रहता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको 100 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जो कि आप अपनी वीडियो में बहुत ही आसानी से इन्हें यूज कर सकते हो। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छा लगे तो यार लाइक भी कर लेना। तो चलिए पहले आपको मैं साउंड इफेक्ट दिखा देता हूँ। गाइस अगर आपको ये साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप इसी वीडियो को डाउनलोड कर लो और आप इसी में से साउंड इफेक्ट को निकाल लेना, ठीक है, यानी कि कट करके निकाल लेना।